और वीवी जी राम जी बिल को लेकर के भी विपक्ष देखिए, इसके ऊपर ज्यादा कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। आप लोग भी देख रहे हैं, हम भी 20 साल से देख रहे हैं। ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई ऑपोजिशन के लोगों से बातचीत नहीं होती। जो उनका मन है वो कर रहे हैं। अभी क्या कहना, प्रदूषण भी एक इम्पोर्टेंट विषय था, उसको लेके भी वो इसलिए नहीं बोलना चाहते हैं, इसीलिए किसी को बोलने नहीं देना चाहते कि जो सही मुद्दा है, जो जरूरी मुद्दे हैं, जहां से देश के लोगों को तकलीफ हो रही है। आप ये कह रहे हैं लोगों के अस्पताल में वेंटिलेटर्स नहीं है, सांस लेने के लिए वो मशीन्स नहीं है, कौन डिस्कस करेगा? बोलने देंगे तब ना, बोलने ही नहीं देते हैं। प्रदूषण का मामला भी उठाते हैं। कहाँ उठाते हैं? नहीं उठाते हैं, नहीं उठाते हैं। विपक्ष ने जोरदार मांग की थी। हम लोगों ने मांग की, हमने कहा ये जो बिल आए हैं पिछले न्यूक्लियर वाला और अभी ये जो मनरेगा वाला, क्या जरूरत थी? इसकी जरूरत नहीं थी। आप प्रदूषण के बारे में बात करिए, हम लोग तो बताएंगे कि इसको कैसे सॉल्व करना चाहिए। सब लोग मर जाएंगे तो कौन देगा इनको वो?